आज के दिन की शुरुआत होती है वो इस तरह से। आज मैं जा रही हूँ चिकन और चिकन के पंजे बनाने के लिए। मेरे लिए हम प्याज लाल हो चुके, उसके अंदर मैंने चिकन और चिकन के पंजे ऐड कर दिए हैं। इसको अच्छे तरीके से भून लेते हैं। उसके बाद मैंने टमाटर हरी मिर्च का ये पेस्ट रखा था वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। थोड़ी सी हल्दी इसके अंदर ऐड करी है मैंने, और नमक मैंने बाद में डाला था। थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करी है मैंने। तो इसे ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से भून लिया। थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया